तो आज मैं ट्राई करने वाला हूँ एक ऐसी जगह के छोले भटूरे जिसके भटूरों को भी इज्जत से बुलाया जाता है। और इस शॉप का नाम था मिस्टर भटूरा। और यहाँ पे मैं जैसे ही अंदर आता हूँ तो मैं बिल्कुल देखता हूँ यहाँ तो पूरे गांव वाली वाइब रखी होती है। और फिर मैं लग जाता हूँ अपने काम पे और जल्दी से छोले भटूरे का ऑर्डर देके छोले भटूरे मंगवा लेता हूँ, जो कि देखने में तो बहुत ज्यादा टेस्टी लग रहे होते हैं। और ये मुझे पड़ते हैं 140 रुपए के। और भटूरे देख के तो मेरे से रुका ही नहीं जा रहा था, इस वजह से मैं भटूरे का जल्दी से चीर हरण कर देता हूँ। फिर मैं जल्दी से अपनी एक बाइट बनाने लगता हूँ छोले भटूरे हरी चटनी और प्याज के साथ। और ये बाइट बना के जैसे ही मैं अपने मुंह में डालता हूँ तो भाई सचमुच में बहुत ज्यादा ही मजा आ जाता है यार इसे खा के तो। और वैसे भी भाई छोले भटूरों को कौन ही बुरा बोलेगा यार, ये है ही ऐसी चीज जिसको खाने के बाद इंसान को मजा ही आता है। अब मुझे तो ये लग रहा है मेरी जिंदगी छोले भटूरों पे ही टिक गई है। अब आप लोग जल्दी से कमेंट करके ये बता दो मैं नेक्स्ट छोले भटूरे कहाँ के ट्राई करूँ।